गुड मॉर्निंग स्टूडेंट ऑफ क्लास 5, हाउ आर यू? आई होप यू ऑल आर फिट एंड हेल्थी। वेलकम बैक टू प्रीवियस क्लास। टुडे डेट इज 1st February 2021 एंड आई एम टीचिंग यू चैप्टर नंबर 23। नेम ऑफ द चैप्टर इज प्रोटेक्टिंग प्लांट्स एंड एनिमल्स। Protecting plants and animals. Okay, so student, let do little recapitulation what we have done in our previous video. So in previous video we are doing question number E, that is long answer question, and first two questions, why are special festivals celebrated to protect forests, explain with the help of example, and question number two, why was WWF established, write its function. So these two questions we have already completed in our classwork copy. So student, today we will start with question number 3. Take out your classwork copy and note down the answer. How are human beings disturbing the environment? Question number 3. How are human beings disturbing the environment? So first of all, let me explain this question and then I will write the answer and you will note down in your classwork copy. See student, human beings are disturbing the environment, and why this happen? Due to increase in population, what's happened? We need, the demand of the food is also increased. Due to increase of the population of the human beings, the demand of the food is also increased. So to fulfill this demand, we need more land for the cultivation. And student, how we are getting this land? By cutting the trees. And even we need land for making the houses, because we need house. So for this purpose also we free the land, and there are many other reason also why we are freeing the land. Lekin do jo sabse main hai, jo kaum matlab basic need wale, wo maine aapse discuss kar liye. जैसे कि हर किसी को घर चाहिए, हम ह्यूमन बींग्स हैं, एनिमल्स हैं, हम जंगल्स में नहीं रह सकते, हमें हाउस चाहिए, ठीक है, जो हमें हर्ष वेदर कंडीशन से हमें बचाएगा, वाइल्ड एनिमल से भी बचाएगा, थीफ से भी बचाएगा, इसलिए हमें हाउस चाहिए, ठीक है। हर्ष वेदर कंडीशन मीन्स हॉट क्लाइमेट है, हॉट वेदर है, मानसून के समय रेनी सीजन है, विंटर के समय कोल्ड, ये सब सारी चीज़ों से हमें क्या करता है, प्रोटेक्ट करता है। सो जो मेन बेसिक रीजन है वो मैंने डिस्कस कर दी। एक तो ज्यादा से ज्यादा लैंड फ्री क्यों की है, फॉर द कल्टीवेशन, बिकॉज द डिमांड ऑफ द फूड इज इंक्रीज ड्यू टू द पॉपुलेशन। सेकेंड है फॉर द लैंड ऑल्सो।
So what we have done, we start cutting the forest, and this is known as cutting of the tree is known as deforestation. And what are the problem arises due to this? Due to cutting of the trees, what's happened? Deforestation होने लगा. ठीक है, cutting of trees से क्या होने लगा? Deforestation होने लगा. अब trees कम हो गए तो और problem arise हुई, like soil erosion, washing of the soil due to wind or flood water. That is soil erosion. क्योंकि मैंने already आप लोगों को बताया है बेटा कि पेड़ों की जड़ें जो होती हैं they hold the soil. लेकिन जब ट्रीज ही नहीं होंगे तो सॉइल को कौन होल्ड करेगा? सो विद द स्ट्रॉन्ग विंड्स एंड एट द टाइम ऑफ ए फ्लड्स द लेयर ऑफ द सॉइल इज वॉश्ड अवे एंड दैट इज नोन एज सॉइल इरोशन. सो बाय दिस एक्टिविटी वी आर डिस्टर्बिंग द एनवायरमेंट. और इवन इससे पहले वाला क्वेश्चन था उसमें भी मैंने आप लोग को बताया था कटिंग ऑफ ट्री करने से क्या है, हमने एनिमल्स के नेचुरल होम्स जो थे वो डिस्ट्रॉय करना स्टार्ट कर दिए. एंड ड्यू टू दिस आल्सो द पॉपुलेशन ऑफ द सम एनिमल बिकम वेरी लेस. ठीक है, बहुत एनिमल्स ऐसे जिसकी पॉपुलेशन बहुत लेस हो गई. एंड ऑल दीज थिंग हैपन ड्यू टू ह्यूमन एक्टिविटीज. ओके, नोट डाउन द आंसर. Human beings are disturbing. Human beings are disturbing the environment Human beings are disturbing the environment due to increase in our population. The demand for everything is increasing. We need more land. We need more land to cultivate. मतलब खेती करना. Is it clear? Cultivate. We need more land to cultivate and to build houses. We are cutting trees. We are cutting trees to meet our demand. To meet our demand. Which has
which has led to deforestation and soil erosion. So soil erosion. So human beings are disturbing the environment, okay? Due to increase in our population, the demand for everything is increased. We need more land to cultivate, to build houses. We are cutting trees to meet our demand, and which has led to deforestation and soil erosion. You can take a screenshot also. Okay, now next question is, what is food chain? Explain with the help of example. Question number 4. What is food chain? What is food chain? Explain with the help of what is a food chain? Explain with the help of example. Now, see student, when we are talking about the living organism, plants, human being and animals, so plants are the only producer which can produce their own food, and the whole process is known as photosynthesis, which we have already discussed in details in the previous videos. So student, plants are the only producers, and human beings and animals, what we are the consumers. हम लोग क्या है बेटा? कंज्यूमर, ठीक है? क्योंकि प्लांट ही ओनली प्रोड्यूसर है, और एनिमल्स और ह्यूमन बींग्स किस कैटेगरी में आते हैं? कंज्यूमर के कैटेगरी में आते हैं. तो अब फूड चेन क्या है? सी, इन द बिगनिंग ऑफ ए चैप्टर मैंने आप लोग को बताया था कि ऑल लिविंग थिंग्स इन द वर्ल्ड, ऑल ऑफ देम आर डिपेंड ऑन ईच अदर. जितने भी लिविंग थिंग्स हैं वर्ल्ड में, सब किसी ना किसी तरह एक दूसरे पे क्या है बेटा? डिपेंड है, ठीक है? सब एक दूसरे पे डिपेंड है. सो द प्रोसेस ऑफ ईटिंग वन ऑर्गेनिज्म बाई द अदर and getting eaten by another organism is called the food chain. इसी को हम लोग क्या बोलेंगे? फूड चेन बोलेंगे, ठीक है? The process of eating one organism by the other and getting eaten by another organism.
इज कॉल्ड इट द फूड चेन। ठीक है, क्योंकि प्लांट ही ओनली प्रोड्यूसर्स हैं, लेकिन जब हम लोग ने अकॉर्डिंग टू द ईटिंग हैबिट्स जब हमने एनिमल्स के बारे में डिस्कशन किया था, जो कि मैंने आप लोग को क्या बताया था, क्लासिफिकेशन ऑफ एनिमल्स, हार्वीवोर एनिमल्स, कार्निवोर्स एनिमल्स, ओमनीवोर्स एनिमल्स, डीकम्पोजर्स, जब मैंने उनकी क्लासिफिकेशन आपको बताई थी, तब मैंने आपको बताया था ये क्लासिफिकेशन किसके बेस पे थी। दिस क्लासिफिकेशन इज बेस्ड ऑन देयर ईटिंग हैबिट्स। ठीक है, अगर सिर्फ प्लांट ही प्रोड्यूसर है तो बहुत से एनिमल ऐसे हैं बेटा जो सिर्फ फ्लैश खाते हैं, तो वो तो मर जाते हैं क्योंकि वो तो प्लांट्स खाते ही नहीं है। सो ऐसे में क्या है, इन्हें सेकेंडरी कंज्यूमर में रखा गया। जो प्लांट्स को खाते हैं एनिमल्स, उनको प्राइमरी कंज्यूमर में रखा गया। ठीक है, और जो इनडायरेक्टली प्लांट्स पे डिपेंड है, डायरेक्टली नहीं है बिकॉज दे आर फ्लैश ईटिंग एनिमल्स, तो वो इनडायरेक्टली प्लांट्स पे डिपेंड है। इनडायरेक्टली मीन्स हाउ, हो सकता है कि डेयर क्या खाता है, ग्रास खाता है, ग्रीन प्लांट्स खाता है, उसके लीव्स खाता है, और उसको टाइगर ने किल करके खा लिया। तो डायरेक्टली यहाँ टाइगर प्लांट तो नहीं खा रहा है, लेकिन टाइगर इज ईटिंग द एनिमल विच एनिमल इज डिपेंड ऑन द प्लांट, लेकिन वो ऐसे एनिमल को खा रहा है जो प्लांट पे डिपेंड है, प्लांट को खाने से जिसको एनर्जी मिलती है, जो प्लांट जिसका फूड है, तो ये इनडायरेक्टली हो गया। इसी तरह हमने कुछ एनिमल्स को प्राइमरी कंज्यूमर्स में रखा जो डायरेक्टली प्लांट्स पे डिपेंड थे, और जो डायरेक्टली प्लांट्स पे डिपेंड नहीं थे उनको हमने सेकेंडरी कंज्यूमर में रखा, जैसे कि फ्लैश ईटिंग एनिमल्स हैं और ओमनीवोरस एनिमल्स भी, क्योंकि ओमनीवोरस दे ईट बोथ, वो प्लांट्स भी खा सकते हैं और फ्लैश ऑफ द एनिमल्स आल्सो। तो हमने कार्निवोरस और ओमनीवोरस कैटेगरी को किस में रखा, हमने रखा इसको सेकेंडरी कंज्यूमर में। तो ये एक क्या है बेटा, फूड चेन है, ये टोटली एक फूड चेन है, क्योंकि मैंने चैप्टर के बिगनिंग में ही बताया था कि ऑल द लिविंग थिंग्स, जितनी भी लिविंग थिंग्स हैं, दे डिपेंड ऑन ईच अदर, किसी ना किसी ढंग से सब एक दूसरे पे डिपेंड है। ठीक है, सो यू कैन नोट डाउन द आंसर। The process of eating one organism. The process of eating one organism by the process of eating one organism by the other, by the other and getting eaten, getting eaten by another organism, another organism is called the food chain. For example,
For example, grass is what? Producer. Grass is a producer. So grass is eaten by grasshopper. So it is a प्राइमरी कंज्यूमर, क्योंकि ये डायरेक्टली प्लांट पे डिपेंड है, देखो बेटा, इसलिए इसको हमने क्या बोला, प्राइमरी कंज्यूमर बोला, ठीक है। तो ये प्रोड्यूसर हो गया, ग्रास ऑपर क्या हो गया, प्राइमरी कंज्यूमर, ये हो गया आपका प्राइमरी कंज्यूमर। नाउ ग्रास ऑपर इज ईटन बाय द फ्रॉग, इट इज रिटन बाय द फ्रॉग, तो ये आपका हो गया सेकेंडरी कंज्यूमर। नाउ फ्रॉग इज रिटन बाय द स्नेक, सो ये हो गया आपका टर्शियरी कंज्यूमर। एंड स्नेक इज रिटन बाय ईगल, स्नेक इज रिटन बाय, नहीं आ रहा है क्लियर, स्नेक इज एंड देन द स्नेक इज रिटन बाय ईगल, स्नेक इज रिटन बाय ईगल, तो ये क्या हो गया आपका फाइनल कंज्यूमर, ठीक है। नाउ सी ऑन द बोर्ड द प्रोसेस ऑफ ईटिंग वन ऑर्गेनिज्म बाय द अदर एंड गेटिंग ईटन बाय अनदर ऑर्गेनिज्म इज कॉल्ड इट द फूड चेन, क्लियर। फॉर एग्जाम्पल ग्रास, ये क्या है, प्लांट्स में है, ठीक है, ये अब यहाँ ग्रास है, इट इज द ओनली प्रोड्यूसर, बाकी सारे ग्रास ऑपर फ्रॉग स्नेक ईगल ये सब कंज्यूमर्स हैं, ठीक है। ओनली ग्रास ये प्लांट वाली कैटेगरी में आ रहा है, तो ये क्या आपका क्या है, व्हाट इज दिस, दिस इज योर प्राइमरी, दिस इज योर प्रोड्यूसर, और बाकी इसके बाद जितने भी आ रहे हैं बेटा ये सारे क्या हैं, कंज्यूमर्स हैं, क्योंकि मैंने ऑलरेडी आपको बताया था कि लिविंग थिंग के कैटेगरी की बात जब हम करते हैं, एनिमल्स हैं, प्लांट्स हैं और ह्यूमन बींग, तो प्लांट्स ही ऐसे हैं जो कि क्या हैं, प्रोड्यूसर्स हैं, एंड ऑल अदर्स ह्यूमन बींग्स और एनिमल्स किस में आते हैं, कंज्यूमर्स में आते हैं। सो हियर सी ग्रास प्रोड्यूसर, नाउ डायरेक्टली ग्रास ऑपर इज ईटिंग द ग्रास, सो इट इज अ प्राइमरी। अब देखो फ्रॉग डोंट ईट ग्रीन प्लांट्स, इसने किसको ईट किया, ग्रास ऑपर को, तो अब ये डायरेक्टली प्लांट पे तो डिपेंड नहीं है, लेकिन इनडायरेक्टली प्लांट पे डिपेंड है, क्यों, क्योंकि इसने उसको खाया, उस एनिमल को खाया, इंसेक्ट को, उस इंसेक्ट्स को खाया जो ग्रास को खा रहा था, प्लांट प्रोडक्ट को, तो अब ये क्या है, नॉट डायरेक्टली बट इनडायरेक्टली डिपेंड किस पे किया, प्लांट्स पे। Now frog is eaten by the snake. तो अब ये देखो tertiary consumer हो गया, ये primary, secondary, tertiary consumer हो गया, snake ने frog को खा लिया, is it clear? Snake is eaten by frog. अब frog को finally किसने खा लिया, eagle ने, तो eagle आपका आ गया final consumer. ये तो बेटा ऐसे लिखा है, लेकिन आप अपनी classwork copy में ये जो डायग्राम दिया है फूड चेन का, आप ये बनाओगे, जो आपकी इंटरलीफ कॉपी होती है ना, जो वाइट पोर्शन है ड्रॉ करने वाले पोर्शन में, आप ये पूरा फूड चेन का डायग्राम बनाओगे, ये क्वेश्चन आंसर में आपने ऐसे लिख लिया, ठीक, डायरेक्ट एरो से शो करके, लेकिन अगर एग्जाम में आता है कि ड्रॉ द डायग्राम, तो आप फुल डायग्राम बनाओगे, ओके स्टूडेंट।
You can take a screenshot also. चैप्टर 25 में एक क्वेश्चन का आंसर लिखवाना नहीं लिखा था हमने, क्वेश्चन नंबर 2। आप लोगों ने बहुत ने बच्चों ने बोला कि सर ये आंसर नहीं हुआ था, 25 चैप्टर था, दैट इज क्वेश्चन नंबर 2। सो नोट डाउन दिस आंसर, पेज नंबर मैं लिख दे रहा हूँ, पेज नंबर ये कहाँ का मैं करा रहा हूँ, पेज नंबर 140, क्वेश्चन नंबर सेकेंड, ठीक है, पेज नंबर 140, क्वेश्चन नंबर सेकेंड। What does the United Nations do? United Nations में कई कंट्रियां हैं जो आपस में जो इसके मेंबर्स हैं, ठीक है, तो व्हाट दे डू, नोट डाउन द आंसर, यूनाइटेड नेशंस हैज प्लेड एंड important role in maintaining peace after the World War II, ठीक है, आप लोगों ने सुना था ना जापान में हिरोशिमा में बम गिरा दिया गया था, जिसका इफेक्ट अभी भी है वहां के लोगों के लाइफ में, ठीक है। नेक्स्ट, देयर आर 193 मेंबर्स, कंट्रीज who meet regularly to discuss peace, health, security, ठीक है। सो यूनाइटेड नेशन प्ले एन इम्पॉर्टेंट रोल इन मेंटेनिंग पीस आफ्टर द वर्ल्ड वार सेकेंड में देखो जापान पे बम गिरा दिया गया था, जिसका असर वहां के लोगों के लाइफ में आज तक भी है। तो सेकेंड वर्ल्ड वार के बाद यूनाइटेड नेशन बना था, इसके लगभग 193
देश इसके मेंबर्स हैं, ठीक है, एंड दे ऑल मीट रेगुलरली टू डिस्कस पीस हेल्थ सिक्योरिटी एंड प्रॉब्लम्स। ऐसे पीस है, हेल्थ सिक्योरिटी, देखो जैसे इंडिया क्या है, इंडिया किस कॉन्टिनेंट में आता है, एशिया में, तो इंडिया के जो नेबरिंग कंट्रीज हैं तो आपस में सब मिल के रहें, पीस से रहें, कोई लड़ाई झगड़ा ना हो, ठीक है, तो ये सब मेंटेन करने का काम करता है। हेल्थ से रिलेटेड जैसे देखो कोरोना वायरस सारे वर्ल्ड में ये रोग फैला ही हुआ है, इतने प्रिकॉशंस लिए जा रहे हैं, तो सारे लोग देखो सारी कंट्रियां एकदम एक हो गई थी इसकी दवाई बनाने के लिए। ऑल द नेशन स्टैंड टुगेदर टू फाइंड द इसकी जो मेडिसिन बनानी है कि कोरोना वायरस को स्टॉप किया जाए, तो ऑल द कंट्री वर्क टुगेदर फॉर दैट ऑल्सो। तो ये सारी चीज़ें आपका यूनाइटेड नेशंस में होता है, ठीक है। थैंक यू स्टूडेंट, नाउ इन नेक्स्ट वीडियो वी विल कंटिन्यू विद द न्यू चैप्टर। थैंक यू।